संतोष जी, आपका फोन आया है। संतोष जी, कृपया करके अपना फोन उठा लीजिए। संतोष जी, मिस्टर संतोष, प्लीज पिक अप द कॉल। संतोष जी, आप कहाँ पर हैं? आपका फोन का घंटी बहुत देर से बज रहा है। कृपया करके अपना फोन उठा लीजिए। संतोष जी, प्लीज संतोष जी, प्लीज पिक अप द कॉल। आपको कोई तहे दिल से याद कर रहा है। संतोष जी,